बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान के अंदर सैलाब की तबाहकारियाँ जारी हैं। गिलगित बल्तिस्तान मुतासिर हुआ, वहाँ पे सैकड़ों हज़ारों लोग मुतासिर हुए, जानें भी गईं। उसके बाद खैबर पख्तूनख्वा में जो मालाकंड डिवीज़न है वो शदीद मुतासिर हुआ। हम लोग वहाँ पे मिनहाज वेलफेयर फाउंडेशन के प्लेटफार्म से गए भी, अभी भी वहाँ पे मिनहाज वेलफेयर फाउंडेशन के रज़ाकारान काम कर रहे हैं। और फिर पंजाब मुतासिर हुआ है, और पंजाब के बाद अब यही पानी सिंध के अंदर जाएगा। तो अब तक जो है कई सौ अमवात यानी सैकड़ों अमवात पाकिस्तान में इस सैलाब की वजह से हो चुकी हैं। ये मौसमियाती तब्दीलियाँ जो आई हैं, और उसके बाद जो इस वक्त डिज़ास्टर हो रहा है, पूरी दुनिया में हो रहा है, लेकिन पाकिस्तान बहुत ज़्यादा मुतासिर है और उसका मैग्नीट्यूड बहुत ज़्यादा है। तो अब पंजाब की अगर सिर्फ बात करें तो हज़ारों देहात और लाखों एकड़ ज़रई अराज़ी कि जिसमें लोगों की इस वक्त फसलें खड़ी थीं, तो वो मुतासिर हुई हैं। हज़ारों घराने मुतासिर हुए हैं, लाखों लोग मुतासिर हुए हैं, घरों को छोड़ के नकल मुकानी करनी पड़ी है। सिर्फ लाहौर की आप हालत देख लें, उसके साथ जो लोग इलाके हैं उनकी आप हालत देख लें। कई कई फुट पानी, यानी 10-10, 15-15 फुट पानी जो है दरिया से निकल कर, रावी से निकल कर, वो उसने इलाकों को मुतासिर किया है। चनाब ने तबाही की है, सतलुज ने तबाही की है। तो ऐसे में गवर्नमेंट अपने तई आवाम की जो है मदद कर रही है। उसके अलावा बेशुमार फलाही तंजीमें वो मदद कर रही हैं। मिनहाज वेलफेयर फाउंडेशन पेश है इस वक्त इंसानियत की खिदमत में। और एक और अहम कदम जो शेखुल इस्लाम डॉक्टर तारुल कादरी साहब ने उठाया, और उस पर मैं ख़ास तौर पे आज बात करना चाहता हूँ, वो ये कि मिनहाजुल कुरान के तहत 11-12 रबीउल अव्वल की दरमियानी शब 42 साल से आलमी मिलाद कॉन्फ्रेंस मुनक्किद की जाती है, जिसके अंदर लाखों लोग पूरे पाकिस्तान से शिरकत करते हैं, बल्कि बाहर की दुनिया से भी लोग उसके अंदर शिरकत करने आते हैं। और इतना अजीमुशान इज्तिमा होता है मीनार पाकिस्तान के अंदर कि मीनार पाकिस्तान में उस रात तिल धरने की जगह नहीं होती। इतनी बड़ी तादाद में, लाखों की तादाद में लोग आलमी मिलाद कॉन्फ्रेंस में मीनार का पाकिस्तान पर शिरकत करते हैं। तो शेखुल इस्लाम डॉक्टर तारुल कादरी ने ये उनका पैगाम भी सुने, फिर इस पे बात करते हैं। आका अलैहिस्सलाम के मिलाद पाक का मौका है। मैं चाहता हूँ कि इस मौका पर करोड़ों रुपए का खर्च जो आलमी महफिल मिलाद के इंतजामात पे होता है, वो सारा खर्च सैलाब ज़दगान की इमदाद पे किया जाए, ताकि आका अलैहिस्सलाम की रहमत और शफकत इस वक्त दुखी इंसानियत में मौलिद नबवी के नाम पे तकसीम की जाए, उनकी मदद को पहुँचा जाए। मैं अपने तमाम कारकुनान से अपील करता हूँ, और मिनहाज वेलफेयर फाउंडेशन के तमाम जिम्मेदारान जो पहले ही इस डिजास्टर में दुखी लोगों की इमदाद की सरगर्मियों में सुबह शाम मसरूफ हैं, कि अपनी सरगर्मियां बढ़ाएं। हम मिलाद पाक के वसाइल को इस साल दुखी लोगों की और सैलाब ज़दगान की मदद में खर्च करने का ऐलान करते हैं। और जो तकरीब है मिलाद पाक की, वो बजाय वसी दालान में होने के इस मरतबा 11 और 12 रबीउल अव्वल की दरमियानी शब ऐवान इकबाल लाहौर में मुनक़िद होगी। जी, जैसे उन्होंने ऐलान फरमाया कि ये जो आलमी मिलाद कॉन्फ्रेंस है, इसको ऐवान इकबाल में मुनक्किद किया जाएगा छोटे पैमाने पर, और इस पे जितने भी अखराजात होते हैं, यानी इस पे अखराजात होते हैं, इसको जो इसके वहाँ पे ऑर्गेनाइज करने पे कुर्सियाँ लगती हैं, लाइट्स लगती हैं, साउंड लगते हैं, स्क्रीनें लगती हैं, उसको ऑर्गेनाइज करने पे जो करोड़ों रुपया खर्चा आता है वो, प्लस लाखों लोग जो वहाँ पर आते हैं, जो कि मिनहाजुल कुरान का बहुत आला और बहुत शानदार तंजीमी नेटवर्क है पूरे पाकिस्तान के अंदर। तो उनके तंजीमी नेटवर्क के ज़रिए, बसेस के ज़रिए लोग, उनकी तंजीमें बसेस अरेंज करती हैं मिनहाजुल कुरान की, और उनके ज़रिए जो है वो लाखों की तादाद में लोग आलमी मिलाद कॉन्फ्रेंस के अंदर शिरकत करते हैं। लोग अपनी गाड़ियों के अंदर आते हैं। उस रात मीनार पाकिस्तान की सराउंडिंग्स में अगर चक्कर लगाएं तो आप देखेंगे कि हज़ार हा की तादाद में बसेस होती हैं, कारें होती हैं, मोटरसाइकिल्स होती हैं, और पाकिस्तान भर से लोग उसके अंदर शिरकत करते हैं। लाहौर भर से हज़ारों की तादाद में आते हैं, वस्ती पंजाब से हज़ारों की तादाद में लोग आते हैं, शुमाली पंजाब से, जनूबी पंजाब से, सिंध से, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान तक लोग उसके अंदर शिरकत करते हैं। बाहर की दुनिया से लोग आते हैं। तो उनके आने पे भी जो करोड़ों रुपया खर्च होता है, जो मिनहाजुल कुरान की तंजीमात खर्च करती हैं, तो शेखुल इस्लाम डॉक्टर तारुल कादरी साहब ने ये अनाउंस किया है कि ये जो करोड़ों रुपए का खर्चा है, कई करोड़, जिसकी कोई हद नहीं है, जो हर साल
आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिलाद के जश्न के ऊपर लगाया जाता है और बहुत अजीमुशान मिलादुन नबी का एहतमाम किया जाता है। उशाका ने रसूल उसके अंदर लाखों की तादाद में शिरकत करते हैं, तो उनकी तरफ से ऐलान किया गया, जैसे कि आपने सुना भी कि इस साल ये सारा जो भी खर्चा आता था मिलादुन नबी पे, ये सलाब मुतासिरीन की खिदमत के लिए और उनको दोबारा से उनकी आबादकारी के लिए और उनको खाना पहुंचाने के लिए, उनके घरों की तामीर नो के लिए और उनकी जो नुकसानात हुए हैं उसके लिए जो मिनहाज वेलफेयर फाउंडेशन पहले से भी काम कर रही है। तो ये जो करोड़ों रुपया है, कई करोड़, ये भी मिनहाज वेलफेयर फाउंडेशन के ज़रिए सैलाब मुतासरीन की मदद की जाएगी। तो ये इतना खुश आइंद और इतना ज़बरदस्त इकदाम है शेखुल इस्लाम डॉक्टर तारुल कादरी का, जिसको सराहा जाना बहुत ज़रूरी है और इसकी अजर तो अल्लाह पाक ने देना है। और ये भी उन्होंने जैसे कि फरमाया, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो शान करीमाना है और वो रहमतुल लिल आलमीन है, और इस वक्त उनकी उम्मत जो पाकिस्तान में बसती है वो इस वक्त मुश्किलात से दो चार है। तो इस मुश्किल वक्त में मिलाद पर खर्च करने का बेहतरीन तरीका यह है कि उनकी उम्मत जो इस वक्त दुख के अंदर है उनकी मदद की जाए। तो ये मिनहाज वेलफेयर फाउंडेशन का और शेखुल इस्लाम डॉक्टर तारुल कादरी का और तहरीक मिनहाजुल कुरान का इंतहाई शानदार इकदाम है, जिसको हम बहुत ज़्यादा सराहते हैं। शेखुल इस्लाम डॉक्टर तारुल कादरी का सलाम पेश करते हैं और दीगर जो तंजीमात हैं उनसे भी यही हम एक्सपेक्ट करते हैं कि इस अरसे में वो अपनी तमाम जितनी भी पॉलिटिकल जमातें हैं, जितनी मजहबी जमातें हैं, इस वक्त जो पाकिस्तान और पाकिस्तानी अवाम मुश्किल में हैं, तो हम सबको अपना ज़बरदस्त किरदार अदा करना है। बहुत शुक्रिया।